बनाया वहाँ पे। ये टिंकू नाला में लाइव मशीन भी दबने की संभावना है, बट भगवान करे कि बच जाए। बंदे भाग गए ना, आ जाओ पीछे आ जाओ यार। रेलगाड़ी आते हुए देखा था ना ग्लेशियर के। आज देख लिया। रुक जा, काट मत यार। देखो नदी बंद हो गया। वो खतरनाक है यार। कोई नहीं, मशीन में नहीं आया। हम लोग जाएंगे कैसे यार। वहीं खड़ी करके कहाँ उधर ही। बाल बाल